जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पंप अब क्लोज़ कर रहे हैं, इसको वॉश भी करना है, इसको क्लोज़ भी कर रहे हैं। ये क्लोज़ हो रहा है मुकम्मल। इसकी लेंथ है 52 मीटर, इसको मुकम्मल क्लोज़ कर रहे हैं। लड़का इसको ऑपरेट कर रहे हैं। इसके 2 स्टेप क्लोज़ हो गए हैं, बाकी भी आहिस्ता ऐसा सब क्लोज़ हो जाएगा। बस यार इसका आखिरी स्टेप पे जो अब क्लोज़ हो रहा है आपके सामने, देखें इसको। ये मुकम्मल क्लोज़ हो गया है पंप, अब दे सकते हैं मुकम्मल क्लोज़ हो गया ये। अब इसकी सपोर्ट्स को क्लोज़ किया जा रहा है।
क्लोज कर रहे हैं।